स्वराज 855 ट्रैक्टर पर नीसू देसवाल का फोटो। सोनू के जॉन डियर 5050D ट्रैक्टर पर नीसू देसवाल का फोटो। यहाँ तक कि सुखचैन के 4x4 ट्रैक्टर पर भी नीसू देसवाल का फोटो। और टोचन किंग जॉन डियर 5050D पर तो नीसू देसवाल का फोटो है ही, लेकिन आज ऐसे ट्रैक्टर पर नीसू देसवाल का फोटो लगने जा रहा है जिस ट्रैक्टर की आपको उम्मीद भी नहीं थी, क्योंकि उस ट्रैक्टर में म्यूजिक सिस्टम लगना कोई आसान बात नहीं है। वो ट्रैक्टर किसका है, कौन सी कंपनी का है, सारा कुछ बताएंगे, लेकिन उससे पहले हमारी मेहनत के लिए एक प्यारा सा लाइक कर दो। जॉनी देसवाल का जॉन डियर 5050D